मिठाई के डब्बे इतना सारा पैसा देखकर चौंक जाता है, लेकिन उस अपनी माँ की कही गई बात याद आती है कि कभी किसी के साथ बुरा मत करना। तभी आदमी उस डब्बे को लेकर तुरंत उस लड़का के पास जाता है और बोलता है, भैया जी जो आप मुझे डब्बा दिए उसमें देखिए ये सब पैसा निकला, शायद आप ही रखे होंगे। तभी लड़का बोलता है, अच्छा तो था, मिठाई की जगह में पैसा निकला, ये सब पैसा लेकर तो भाग सकते थे। तभी रिक्शा वाला बोलता है, मेरी माँ मुझे सिखाई है बेटा, किसी के साथ गलत मत करना। ये बात सुनकर लड़का बोलता है, ये डब्बे के सारे पैसे नकली हैं, मैं टेस्ट ले रहे थे, कितने लोग ईमानदार हैं। आज सुबह को भी एक लड़की को दिए तो सारा नकली पैसा लेकर चली गई। आप लोग अगर अपनी माँ पापा से प्यार करते हो तो वीडियो में एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। इस रिक्शा वाला का ईमानदारी देखकर लड़का उसे 1000 रुपए देता है और बोलता है, इसी तरह से आगे भी ईमानदारी बनाए रखना।